क्या मजाक बना के लगते हुए हैं इंडिया वाले। 1 करोड़ देंगे, 1 करोड़ देंगे, क्या 1 करोड़ देंगे वो? मैं आपको 2 करोड़ दूंगी। मेरे पापा मुझे वापस कीजिए, मेरी मदर ठीक तो वापस कीजिए। 2 करोड़ मैं दूंगी आपको। चैलेंज पार्टी हूँ मैं इंडिया वाले को। क्या मजाक बना के लगते हो आप किसी भी जान को? कोई कहवा नहीं रहते, बोल रहे हैं 1 करोड़ दूंगे, 3 करोड़ मैं दूंगी। मेरे पापा मुझे चाहिए अब। पैसों के क्या खरीद सकते हो आप? मेरे पापा को नहीं खरीद सकते ना। पैसों के आप सोने के लिए पलंग खरीद सकते हो, नींद कैसे आएगी वो पलंग में? पैसों का मोह की सब कुछ खरीद सकते हो, मगर सच्चा प्यार कहाँ मिलेगा? जो मेरे पापा मुझे करते थे कहाँ मिलेगा वो? 1 करोड़ में मिलेगा सच्चा प्यार?